सो गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखाया कि हमने इसके अंदर क्या किया है। यहाँ पर मैं बाइक को बंद कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, पहले क्या था, इसके अंदर कॉम्बी ब्रेक थे। तो यहाँ पर इस बाइक का थोड़ा एक्सीडेंट हो चुका था और इसके अंदर यहाँ पर जो है पिछले ब्रेक प्रेस करने से अगले भी लगते हैं। और लेकिन इनके अंदर प्रॉब्लम क्या आती है, यहाँ पर प्रॉपर ब्रेक नहीं लगते। तो हमने जैसे आप लोगों को दिखाया ना, तो ब्रेक पेडल तो हम वैसा ही नया इसमें डाल रहे हैं जो हमारा BS6 वाला है। तो इसके अंदर से हमने जो कॉम्बी ब्रेक वाला सिस्टम होता है वो निकाल दिया। आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ वो वाला सिस्टम निकाल देना है ये, या आप उसकी रिपीट को निकाल के ना सिर्फ सिंपल पैडल को भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी चलेगा। और इसके अंदर आपने ये लोड चेंज कर देनी है, स्प्रिंग दूसरा लगा देना है। और यहाँ पर जो इसमें पिन होती है, आप बड़ी भी लगा सकते हैं, छोटी भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास समय पर ना हो तो थोड़ा इसमें कुछ वार्सल वगैरह रख लेना, प्रॉपर फिटिंग आ जाएगी। तो भाई ऐसे में क्या होगा, ये ब्रेक हमारे प्रॉपर काम करेंगे। यहाँ पर इसमें वैसी प्लेन रहेगी कि यहाँ पर इसको दबाते हैं ना, और एक किल्ली पीछे होती है तो वो भी यहाँ पर जो है पीछे दबेगी। तो उसमें वो सिस्टम नहीं रहा। अब डायरेक्ट यहाँ पर जो है इसके पिछला सिस्टम जो है एकदम से यहाँ पर देखिए काम करेगा। तो इससे दोस्तों एकदम से जो है ब्रेक प्रॉपर लेंगे। तो आपने सिंपली यहाँ पर इसके अंदर से कॉम्बी ब्रेक वाला सिस्टम ऐसे रिमूव कर देना है और ये इसमें सिंपल लगा देना है। और अगले वाले की आपने तार निकाल देनी है। सिर्फ यहाँ पर पिछले वाले ब्रेक से पिछले वाले लगाएंगे और अगले वाले से अगले लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। अगर आप भी अपनी स्प्लेंडर BS6 या फिर BS4 बाइक से परेशान हो चुके हैं ब्रेक के मामले में, ऐसे में होता क्या है, जब से BS4 और BS6 बाइक्स आई हैं तो इनके अंदर जब से ये कॉम्बी ब्रेक आए हैं ना, तो हम अगर ब्रेक पेडल पर खड़े भी हो जाएंगे ना, तब भी इनके प्रॉपर ब्रेक नहीं लगते, इनकी इतनी पकड़ नहीं रहती। लेकिन आज आपको मैं जेन्युइन तरीका बताऊंगा, इसके अंदर आपने क्या चेंज करना है, बदलाव करना है, जिससे आपके ब्रेक जैसे कि हमारी BS3 बाइक के लगते हैं ना, वैसे ही लगने लगेंगे। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये मेरे पास एक स्प्लेंडर BS6 बाइक आई है और इसका यहाँ पर जो ये ब्रेक पेडल है, ये यहाँ से क्रैक हो चुका है, टूट चुका है। तो अब मैंने क्या करना है, इसके अंदर लगे हाथ जो है हमारे सिंपल टाइप के ब्रेक होते हैं ना, वो करने हैं, जिससे इसकी पकड़ भी अच्छी बन जाए और ब्रेक के मामले में भाई मस्त हो। ताकि 80 की स्पीड पर अगर आप भी चलेंगे ना, तो हल्के से ब्रेक दबाने पर आपकी बाइक की स्पीड जो है बहुत कम हो जाएगी और प्रॉपर ब्रेक की सेटिंग बनी रहेगी। अब यहाँ पर सबसे पहले जो इसका कॉम्बी वाला सिस्टम होता है ना, इसको आपने यहाँ से निकाल देना है। और जो ये ब्रेक पेडल होता है, ये आपको मार्केट से अलग से मिल जाएगा सिंगल। अगर आप चाहते हैं कि मैं मार्केट से नहीं लेना चाहता, तो आपके पास जैसे कि ये पहले वाला 7 वाला होता है ना, तो इसको क्या करना है, आपने यहाँ पर उसके अंदर जो रिपट वगैरह होती है उसको कट कर देना है। और जो हमारी पिन होती है, ये इसमें आपने डाल देनी है, छोटी हो या बड़ी, दोनों इसमें चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर बड़ी रहती है, अगर आपके पास मौके पर नहीं हो, तो आप उसके अंदर छोटा सा कुछ वार्सल वगैरह रख लें। और ये आपने जो स्प्लेंडर ओल्ड मॉडल की जो हमारी ब्रेक रोड होती है, ये इसके अंदर आपने चेंज कर देनी है, ठीक है। ये आप इसमें याद रखें। दूसरी बात, यहाँ पर जो पिन है वो आप कोई भी डाल सकते हैं। और जो हमारा यहाँ पर ये ब्रेक पेडल होता है ना, इसमें जो पत्ती होती है, थोड़ा इसको आप एक सामने कर लें, ठीक है, जहाँ पर ये कॉम्बी ब्रेक वाली होती है। और अगर आप चाहते हैं कि हमने इसको इसमें लगाना है, तो यहाँ पर जो रिपट लगी है ना भाई, देखिए जो ये रिपट लगी है, इसको आप यहाँ से कट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ब्रेक पेडल भी आपका यही चल जाएगा। तो मेरे पास चलो, ये तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया, ये थोड़ा यहाँ पर डैमेज हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है, यहाँ से टूट चुका है, क्रैक हो चुका है, ये बैंड हो गया, ठीक है। तो यहाँ से जो है हमने इसको इसमें नया डालना है। तो अब यहाँ पर देखिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये उन बाइक्स में लगता है जिनके अंदर ये कॉम्बी ब्रेक वाला सिस्टम लगता है। तो आप लोगों को पता है कि आपकी चाहे प्लैटिना बाइक हो, चाहे आपकी हीरो की बाइक हो, तो उनके अंदर प्रॉपर ब्रेक की पकड़ नहीं रहती, जब से ये हमारे BS4 और BS6 बाइक्स के अंदर ये कॉम्बी ब्रेक आए हैं। तो अब यहाँ पर आपने करना क्या है, मैं पूरी जानकारी आपको देखता हूँ कैसे आपने इसके अंदर फिटिंग करना है, क्या करना है, ठीक है। तो वीडियो में बने रहे और वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि मैकेनिक भाइयों को और ऑडियंस को इस वीडियो के बारे में जानकारी मिले। तो यहाँ पर ये रोड है, तो आपने रोड को भी सिंपली इसमें चेंज कर देना है, ठीक है। जो हमारी पहले वाली रोड होती है BS3 वाली, क्योंकि ये थोड़ी सी बड़ी होती है। अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको इसको इसमें डाल के दिखा दिया, ब्रेक पेडल वहीं पर रहेगा जैसे कि हमारी पहली बाइक का होता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये प्रॉपर फिट आएगा, मैं आपको पूरा इसमें दिखाता हूँ। अब यहाँ पर जो ये हमारा इसका रोड है, ये आपने इसमें लगा देना है और जो ब्रेक पेडल है ये प्रॉपर इसमें आ जाएगा। अब देखिए, ठीक है। अब मैं इसके जो हूँ मेन स्टैंड को यहाँ पर लगा लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। और जैसे कि ये हम इसके अंदर जो ये मेन स्टैंड है ये डाल दिया जैसे मैंने, ठीक है। तो अब यहाँ पर प्रॉपर ब्रेक यहाँ पर देखिए काम कर रहा है, ऊपर स्प्रिंग वैसे का वैसा आएगा, जो हमारा ये ब्रेक स्विच का होता है वो भी काम करेगा। और यहाँ पर प्रॉपर ब्रेक, यहाँ पर जो पैडल होता है ये भी प्रॉपर वहीं पर जाएगा, क्योंकि पैडल वही का वही है, जो का तू, इसमें कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। अगर हम दूसरे वाला लगाएंगे इसमें BS3 वाला, वो इसमें नहीं लगेगा, क्योंकि इधर जो है वो इसमें फंस जाएगा। तो ये थोड़ा सा आपने याद रखना है। तो यहाँ पर ये इसके हिसाब से तैयार किया गया है। तो यहाँ पर देखिए, अब ये इसमें लग गया, कोई दिक्कत नहीं है, रिपट आपने लगा देनी है, यहाँ पर पिन डाल देनी है और जो पिछले वाला हिस्सा थोड़ा उसको अंदर दबा देना है।
तो आप जैसे मैंने आपको बता दिया, आप ये भी लगा सकते हैं इसके अंदर। तो ऐसे दोस्तों आप लोग जो है इसके अंदर ये ब्रेक का सिस्टम बना सकते हैं BS3 वाला, ठीक है। और यहाँ पे एक छोटा सा स्प्रिंग आपने इसमें लगा देना है, तो ताकि यहाँ पर ये प्रॉपर काम करे। मैंने कट करके इसमें लगा दिया है। तो ऐसे दोस्तों आपने इसके ब्रेक को इसमें एडजस्ट कर देना है, ब्रेक आपके प्रॉपर ज़बरदस्त बनेंगे, मैं आपको गारंटी लिख के देता हूँ। तो जिन भाइयों ने ऐसे ब्रेक किए हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं किए हैं तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो दोस्तों ऐसे आप इसकी वायर वगैरह को निकाल देना और इसके सिंपल फ्रंट और रियर ब्रेक को कर देना। तो गाइस फाइनली मैंने बाइक को कंप्लीट कर दिया है। और यहाँ पर अगर आपके दिमाग में ऐसा हो कि साइलेंसर यहाँ पर फंसेगा, साइलेंसर तो वहीं का वहीं रहेगा भाई, ब्रेक पर भी वहीं का वहीं रहेगा, ठीक है। तो इसके अंदर आप ये BS3 वाला सिस्टम कर सकते हैं। तो ब्रेक हमारे जैसे कि हम पिछले ब्रेक दबाते हैं तो पिछले वाले काम करेंगे, अगला ब्रेक दबाते हैं तो अगले वाला काम करेगा। तो ऐसे में आपकी बाइक के अंदर ब्रेक से लेकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, जिससे आप पिछला ब्रेक दबाएं और अगले भी लगे तो ब्रेक प्रॉपर काम नहीं करें, तो ऐसा कोई भी कन्फ्यूजन अब नहीं रहेगा। तो मैंने बहुत सारी ऐसी बाइक में किया है, सोचा आज आप लोगों को जो हूँ मैं एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जानकारी दूँ। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों ऐसे और नॉलेजेबल वीडियोज़ के देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।